दूसरे वाले में लगा। हाँ अभी वाले में पकड़, मैं घुमाता हूँ। वो मुझे लगता है कंटिन्यू उसमें नहीं शो हो रही है। ये लास्ट वाले में डाल, मतलब लास्ट वाला भी सही है। अधिका 1 मिनट लगा लगा लगा। हाँ सही है सही है, बस एक कंटिन्यूटी नहीं दिखा रही है। मतलब सिलेक्टर से सही है। चल ठीक है, वो उसको बाद जोड़ते हैं। ये खाली हुई थी इसीलिए मैं चेक किया, मतलब चेक कर के देखूँ। और देखो ये घुमा, मीटर आ रहा है। इधर कोड पे कर, चेक करते हैं, रुक जाओ।